मैं ममता जाट, मैं यहाँ राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय कोठीनाथ तमाम टोंक में शिक्षक के पद पर कार्यरत हूँ और आज अपनी कुछ रचनाएं लेकर आप सबके साथ यहाँ पर उपस्थित हूँ। तो आप सभी मेरी रचनाओं को सुनिएगा और उस पर अपना कुछ समीक्षा या जो फीडबैक है वो जरूर दीजिएगा। आप सभी का आशीर्वाद चाहती हूँ। तो अपनी कुछ रचनाओं के साथ में आपके साथ हूँ। तो एक कविता मैं आपको सुना रही हूँ जो मेरी पहली काव्य संग्रह मेरा था, अंतर्मन के मोती, उसमें ये इसका प्रकाशन हुआ। तो इस रचना को मैं आप यहाँ पर पढ़ना चाहूंगी। इसका रचना का शीर्षक है इस बार खुशी में आना। मैं कविता लिखती हूँ तो मैंने कविता को ये पुकारा है कि तुम जो है खुशी में आना। तो इस कविता को मैं प्रस्तुत करती हूँ यहाँ पे कि सुनो कविता, तुम मेरे पास दर्द में ही क्यों आती हो। सुनो कविता, तुम मेरे पास दर्द में ही क्यों आती हो, कभी सुख में भी आया करो। सुख में आओगी कभी मेरे पास तो बज उठेगी सरगम खुशियों की, शब्दों से पायल सी झनकार सुनाई देगी, दिल की धड़कन में मंदिर की घंटियों का स्वर होगा। दर्द और पीड़ा में तो आंसुओं से भीग जाती हो तुम, दर्द और पीड़ा में तो आंसुओं से भीग जाती हो तुम, मेरे साथ रो पड़ती हो तुम। तुम्हें नहीं पता ना, तुम्हें नहीं पता ना, तो सुनो क्या बताऊं, कैसे बताऊं तुम्हें, कितने दर्द समेट लिए हैं मैंने, कितने दर्द समेट लिए हैं मैंने खुशियों की चाहत में, कितने दर्द समेट लिए हैं मैंने खुशियों की चाहत में। दिखावे की मुस्कुराहट चेहरे पर लिए फिरती हूँ, दिखावे की मुस्कुराहट चेहरे पर लिए फिरती हूँ, तलाश मेरे होठों को एक सच्ची मुस्कुराहट की, तलाश है मेरे होठों को एक सच्ची मुस्कुराहट की। कविता सुनो, अब की बार जब भी तुम आना, कविता सुनो, अब की बार जब भी तुम आना, आना उस वक्त सब इच्छाएं जब मिट जाएं, सब ख्वाहिशें जब मर जाएं। सुना है कोई हसरत जब बाकी न रहे, हर ख्वाहिश जब मिट जाए तो सब दर्द भी मिट जाते हैं। सुना है कोई हसरत जब बाकी न रहे, हर ख्वाहिश जब मिट जाए सब दर्द भी मिट जाते हैं। चलो आज फिर से आई हो तुम पास मेरे, चलो आज फिर से आई हो तुम पास मेरे, तो सुनो, सुनोगी ना तुम मुझे, तुम्हारे पास तो वक्त है ना मुझे समझने का। व्यस्त जिंदगी में किसी के पास वक्त नहीं होता किसी को सुनने का, पर तुम्हें सुनना होगा। मैं बिखर गई हूं टूटकर शीशे की तरह, मैं बिखर गई हूं टूटकर शीशे की तरह, कतरा कतरा पिघल रही हूं, कतरा कतरा पिघल रही हूं, बह रही हूं गर्म धाराओं से, कतरा कतरा पिघल गई हूं, बह रही हूं गर्म धाराओं सी। कैसे समेटू खुद को, कैसे रोकू खुद को पिघलने से। देखो सुनो हर तरफ मेरे खिलाफ शोर है, देखो सुनो हर तरफ मेरे खिलाफ शोर है, मुजरिम हूं मैं हर उस गुनाह की जो मैंने नहीं किए, मुजरिम हूं हर उस गुनाह की जो मैंने नहीं किए। मैंने पिरोया हर रिश्ते को माला की तरह, मैंने पिरोया हर रिश्ते को माला के मोती की तरह, सबकी खुशी के लिए खुद को खो दिया, सबकी खुशी के लिए खुद को खो दिया, मगर अफसोस माला बिखर गई मोती टूट गए, मगर अफसोस माला बिखर गई मोती टूट गए, अपने रूठ गए सपने टूट गए, अपने रूठ गए सपने टूट गए। सुनो कविता, तुम ये बात किसी को मत कहना, क्योंकि सुना है हथेली में नमक लिए फिरते हैं लोग। कविता सुनो, पर तुम ये बात किसी को मत कहना, क्योंकि हथेली पर नमक लिए फिरते हैं लोग जख्मों पे लगाने को। पर तुम ये कैसे कर पाओगी, पर तुम ये कैसे कर पाओगी, तुम तो कविता हो, तुम तो कविता हो, और तुम तो सबके दिल का हाल बयां करती हो, और तुम तो सबके दिल का हाल बयां करती हो, तुम तो शब्दों के माध्यम से भावनाओं की अभिव्यक्ति हो, तुम तो शब्दों के माध्यम से
भावनाओं की अभिव्यक्ति हो तुम्हें छुपाना नहीं आता। तुम एक बार कागज और कलम से निकल गई तो फिर कोई तुम्हें रोक नहीं पाएगा। चलो कोई ना, तुमसे अपना दर्द बांटा, तुमने सुना, ये बहुत है मेरे लिए। तुम बताना सबको, अपना फर्ज निभाना। कविता अब तुम जाओ, कविता अब तुम जाओ, अब आ जब आओ अब अगली बार, जब आओ अगली बार तो खुशी में आना। और हाँ सुनो, वक्त निकाल कर आना मेरे लिए, वक्त निकाल कर आना मेरे लिए, मैं भी खुशी के गीत गाना चाहती हूँ, मैं भी खुशी के गीत गाना चाहती हूँ साथ तुम्हारे। इसके बाद एक अगली रचना मैं आपके सामने यहाँ प्रस्तुत करूंगी। एक मुक्तक जो मैंने हाल ही में लिखा वो मैं आपको सुनाना चाहूंगी कि खतों वाले जमाने लौट कर अब क्यों नहीं आते, खतों वाले जमाने लौट कर अब क्यों नहीं आते, वो पैगामे मोहब्बत भी कबूतर क्यों नहीं लाते, वो पैगामे मोहब्बत भी कबूतर क्यों नहीं लाते। छतों की ये मुंडेरे देखती है राह काशिद की, छतों की ये मुंडेरे देखती है राह काशिद की, घरों से अब चहकने के वो मौसम क्यों नहीं आते, घरों से अब चहकने के वो मौसम क्यों नहीं आते। खतों वाले जमाने लौट करके क्यों नहीं आते, वो पैगामे मोहब्बत भी कबूतर क्यों नहीं लाते। एक गजल है जो आपको सुनाना चाहूंगी मैं कैसी ये कहानी लिख रही हूँ, मैं कैसी ये कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ, मैं कैसी ये कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। जो आंखों से लहू बन के गिरा था, जो आंखों से लहू बन के गिरा था, फकत मैं उसको पानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। जख्म जो बन गए नासूर मेरे, जख्म जो बन गए नासूर मेरे, मैं उनको भी निशानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। किया रुस्वा मुझे जिसने उम्र भर, किया रुस्वा जिसने मुझे उम्र भर, उसे मैं खानदानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। मेरी बस्ती उजाड़ी जिस शहर ने, मेरी बस्ती उजाड़ी जिस शहर ने, उसे मैं राजधानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। फकीरी में गुजारा वक्त फिर भी, फकीरी में गुजारा वक्त फिर भी, मैं खुद को राजरानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। अगला शेर देखिएगा कि नशे में डूबी है नस्लें वतन की, नशे में डूबी है नस्लें वतन की, उसे फिर भी मैं जवानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। अमानत है किसी की बेटियां भी, अमानत है किसी की बेटियां भी, उन्हें मैं अपनी जिंदगानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। अंतिम शेर गजल का कि ये दुनिया अब नई लगती है ममता, ये दुनिया अब नई लगती है ममता, इसे फिर भी पुरानी लिख रही हूँ, मैं ये कैसी कहानी लिख रही हूँ, धड़कते दिल को फानी लिख रही हूँ। शुक्रिया। इसके बाद अगली रचना मैं आपको सुनाना चाहूंगी, एक गजल है ये भी कि हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, कर ली हमने सुलह अदावत की बात पर,
हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, कर ली सुलह हमने अदावत की बात पर। अहदे वफा वतन से जरा देखिए मेरी, अहदे वफा वतन से जरा देखिए मेरी, आता है नूर मुझ पे शहादत की बात पर। अहदे वफा वतन से जरा देखिए मेरी, आता है नूर मुझ पे शहादत की बात पर। हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, कर ली सुलह हमने अदावत की बात पर। अगला शेर देखिएगा कि आया कभी वतन पे मुसीबत का दौर जो, आया कभी वतन पे मुसीबत का दौर जो, हम एक हो गए हैं हिफाजत की बात पर। आया कभी वतन पे मुसीबत का दौर जो, हम एक हो गए हैं हिफाजत की बात पर। आया नहीं बशर हमें जीना सुकून से, आया नहीं बशर हमें जीना सुकून से, हर रोज हम झगड़ते हैं दौलत की बात पर। हर रोज हम झगड़ते हैं दौलत की बात पर, हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, कर ली सुलह हमने अदावत की बात पर। एक मुल्क ने खलिश में शराफत भी छोड़ दी, एक मुल्क ने खलिश में शराफत भी छोड़ दी, हर बार वो भड़कता नसीहत की बात पर। हर बार वो भड़कता नसीहत की बात पर, हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर। अगला शेर है कि कितनी हसीन वादियां मेरे चमन की हैं, कितनी हसीन वादियां मेरे चमन की है, हर फूल मुस्कुराया नजाकत की बात पर। हर फूल मुस्कुराया नजाकत की बात पर, कर ली सुलह हमने अदावत की बात पर। उनकी कहेगा रोज जमाना कहानियां, ये अंतिम शेर है इस गजल का, कि उनकी कहेगा रोज जमाना कहानियां, ममता जो मर मिटेंगे सदाकत की बात पर। उनकी कहेगा रोज जमाना कहानियां, ममता जो मर मिटेंगे सदाकत की बात पर। हमसे खफा हुए वो मोहब्बत की बात पर, हमने सुलह कर ली अदावत की बात पर। शुक्रिया। इसके बाद एक गजल है जो मैं सुनाना चाहूंगी, दो तीन मिनट और आपके लूंगी मैं। हमसे नजरें चुराया ना कीजे, हमसे नजरें चुराया ना कीजे, प्यार हमसे छुपाया ना कीजे, हमसे नजरें चुराया ना कीजे। मखमली रात के ये राजे सुकून, मखमली रात के ये राजे सुकून, मखमली रात के ये राजे सुकून, यार सब को बता ना कीजे, यार सब को बताया ना कीजे, हमसे नजरे चुराया ना कीजे, यार हमसे छुपाया ना कीजे। बिजलियां हुस्न की गिरा के हमें, बिजलियां हुस्न की गिरा के हमें, बिजलियां हुस्न की गिरा के हमें, जान ऐसे डराया ना कीजे।
अगला शेर है, आपको देख दिल धड़कता है, आपको देख दिल धड़कता है, आपको देख दिल धड़कता है, मुझको बेदिल बताया कीजे, हमसे नजरे चुराया ना कीजे, प्यार हमसे छुपाया ना कीजे। थैंक यू, शुक्रिया।